एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली आगामी दिन में ओडिशा रे वर्षार सम्भावना रही तेज बात्या हेल्ला ओडिशा रे प्रभाव रही कि नहीं ताने संपूर्ण सूचना आम चैनल पाइपर तेज बंगोपसागर सृष्टि एक घूर्णिबलय जहाँ लघुचाप रूप नहीं आगामी दिन में ओडिशा रे 27 तारिख हालुकारू मध्यम वर्षार सम्भावना को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर वार्निंग जारी होती तेज एने संपूर्ण सूचना पाइपर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जहाँ फल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे तबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली दक्षिण बंगोपसागर सक्रिय रही घूर्णिबलय आज दक्षिण पूर्व बंगोपसागर लघुचाप परिणत हो पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर 25 तारिख बेलू दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर घनीभूत हो अवपात परिणत होबार संभावना अच्छी पर यह बात्यार रूप नहीं पारे बात्यार रूप नेले ओडिशा रे यार प्रभाव कम रही अथवा बिल्कुल नहीं कहले चलिबो तेबे बंगोपसागर संभाव्य बात्यार प्रभाव ओडिशा रे नाही बोली जଣା पड़िछि पाणीपाग केन्द्र पक्षरु यह सूचना मध्ये दे जाइछि। आसंता 26 तारिख पर परिवर्तन सह 26 रु 28 रे ट्रप लाइन प्रभाव में हालुकारू मध्यम वर्षा होबार संभावना अच्छी 26 तारिख उपकूल में हालुकारू मध्यम वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करछि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तेबे 27 नवेम्बर रे भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर एवं पुरी जिले में गोटे दुईटी स्थान में हालुकारू मध्यम वर्षा होबार संभावना अच्छी आसंता 28 तारिख में भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर मालकानगिरी एवं कोरापुट जिले में गोटे दुईटी स्थान में हालुकारू मध्यम वर्षार संभावना नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर सूचना दी जाइछि। आगामी 4 दिन राज्य में जिलागुड़िक सर्वनिम्न तापमात्रा खसिबार संभावना रही सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री खसिपे तेबे जहाँ जमापड़ी आगामी दिन में ओडिशा रे वर्षा है यार प्रभाव अधिक अधिक पड़ब ना एवं हालुकारू मध्यम वर्षा हो रही तेबे यह मुख्य खबर आपने क्यों जिलू आम वीडियो को देखुं आपण अंचल में शीत केमती चली वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु तेबे यह मुख्य खबर जब वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करते चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जहाँ न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट मिलन ओडिशा।